देखिए, केजरीवाल ने भ्रष्टाचार को बढ़ावा दिया है। ये कोई काम नहीं इन्होंने किया है। ये काम अगर किसी ने किया है तो शीला दीक्षित की सरकार ने किया है। दिल्ली को सजाया संवारा, स्कूल, हॉस्पिटल, तमाम तरह के। ये तो अपनी खांसी ठीक कर लिए, लेकिन पूरे दिल्ली वालों को खांसी की बीमारी पकड़ा गया। आप बताइए कि पूरी दिल्ली को इन नशेड़ी बना दिया। कितने लोग शराब पी पी करके मर गए, एक के साथ एक फ्री गिफ्ट दे रहे थे। तो कुल मिला करके इनके ऊपर तो 302 का मुकदमा चलना चाहिए।